जीनत अमान बॉलीवुड की दिग्गज अभिनेत्रियों में से एक रही हैं। उन्होंने कई हिट फिल्मों में काम किया है। अब हाल ही में एक्ट्रेस ने सोशल मीडिया पर फिरोज खान से जुड़ा एक किस्सा शेयर किया है। इसमें उन्होंने बताया है कि कैसे उन्होंने फिरोज खान की फिल्म को मना किया और इसके बाद एक्टर ने तमाम तमतमाते हुए उन्हें फोन पर अपशब्द कहे थे। बॉलीवुड की दिग्गज एक्ट्रेस में से एक जीनत अमान ने बीते साल 2023 में फैंस को खास तोहफा दिया और इंस्टाग्राम ज्वाइन किया। अब वह अक्सर इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ी चीजें शेयर करती रहती हैं। हाल ही में एक्ट्रेस ने फिरोज खान संग तस्वीर शेयर करते हुए एक स्टोरी भी शेयर की है। जीनत अमान ने दिवंगत अभिनेता संग फिल्म कुर्बानी में एक साथ काम करने के बारे में दिलचस्प किस्सा शेयर किया और अपने 70 से 80 के दशक की यात्रा को भी याद किया। जीनत अमान ने अपने सोशल मीडिया हैंडल इंस्टाग्राम पर दिवंगत अभिनेता फिरोज खान संग एक तस्वीर शेयर की है और इसके साथ ही एक लंबा चौड़ा नोट भी लिखा है। जीनत अमान ने लिखा, मैंने कहीं पढ़ा है कि साल 2023 के लिए ऑक्सफोर्ड का शब्द रिच है, जो करिश्मा का संक्षिप्त रूप है। खैर, अगर मैंने कभी किसी को करिश्मा से पीड़ित देखा है तो वह फिरोज खान थे। इसके साथ ही एक्ट्रेस ने यह भी खुलासा किया कि दिवंगत अभिनेता के साथ उनकी शुरुआत आसान नहीं थी। जीनत ने एक किस्सा शेयर करते हुए लिखा, फिरोज खान संग मेरी शुरुआत अच्छी नहीं रही। यह 70 का दशक था। मेरा सितारा बुलंदियों पर था और उन्होंने मुझे अपने आगामी प्रोडक्शन में एक भूमिका की पेशकश करने के लिए फोन किया। मैंने विनम्रता पूर्वक इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। फिरोज क्रोधित हो गए और उन्होंने अपशब्दों की झड़ी लगा दी, जबकि मैंने रिसीवर को अपने कान से दूर कर लिया। हालांकि महीनों बाद उन्होंने फिर से मुझे फोन किया। इसके आगे एक्ट्रेस ने लिखा, इस बार उन्होंने अपनी बात यह कहते हुए शुरू की थी कि यह लीड रोल है, इसलिए इसे मना ना करें, और इस तरह मैं कुर्बानी के कलाकारों में शामिल हो गई। मैं अक्सर अपने कैप्शन में सेट शिष्टाचार पर चर्चा करती हूँ, इसलिए इस संबंध में मुझ पर फिरोज के प्रभाव को नजरअंदाज करना गलत होगा। मैं काफी मेहनती कार्यकर्ता थी, लेकिन एक मौके पर मेरी जवानी मुझ पर हावी हो गई थी। इसके आगे जीनत अमान ने बताया, मैं एक पार्टी में जाने के लिए तैयार हो गई। वह एक शानदार रात थी और अगले दिन मैं सेट पर 1 घंटे देरी से पहुंची। फिरोज अपने कैमरा के पीछे बैठे थे और इससे पहले कि मैं उसे अपना मामूली बहाना बना देती, उससे पहले ही उन्होंने मुझे कहा, बेगम आप देर से आई और आपको देरी की कीमत चुकानी पड़ेगी। कोई बहस नहीं, कोई डांट फटकार नहीं, लेकिन आप निश्चित हो सकते हैं कि उस 1 घंटे की देरी के लिए उन्होंने मेरा वेतन काट लिया। आखिर में जीनत ने लिखा, फिरोज सौम्य आकर्षक थे। वह एक प्रतिभाशाली अभिनेता निर्देशक थे और कुर्बानी आज भी मेरी पसंदीदा फिल्मों में से एक है। वैसे मुझे आशा है कि आपको यह किस्सा पसंद आया होगा और मुझे आशा है कि 2024 की शुरुआत आपके लिए जोरदार रहेगी। तो दोस्तों, आपको हमारा ये किस्सा कैसे लगा हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फॉर मोर बॉलीवुड न्यूज प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल बॉलीवुड हिकअप्स।